आज हम बात करेंगे ममता बनर्जी की बड़ा अल्लाहुल्ला मचाया हुआ है बट आज की जो परिस्थितियां उसके हिसाब से अगर, अगर अपन एनालाइज करें ममता बनर्जी 2026 में आ रही है और जिस तरीके से आर एस एस अभी लग गई है काम पे भारतीय जनता पार्टी तो अपने हिसाब से कोशिश कर ही रही थी लेकिन आर एस एस जिस तरीके से लगी है उसे देखते हुए पूरा ये लग रहा है तो भारतीय जनता पार्टी न केवल जीत रही है बल्कि बहुत अच्छी मेजोरिटी से जीत रही है इसलिए ये संभव हो पाएगा क्योंकि यह चुनाव राष्ट्रपति शासन में होगा ভোটে राज्य हारবেন মমতা बनर्जी এমনই ভবিষ্যদ্বাণী করছেন জ্যোতিষীnishant ghatwad नमस्कार বন্ধুরা আমার নাম সুব্রত জ্যোতি সরকার 2026 এর विधानसभा ভোটকে মাছের চোখ করে এখন থেকেই পরিকল্পনা শুরু করে দিয়েছে রাজনৈতিক দলগুলি এর মধ্যে প্রথম সারিতে রয়েছে রাজ্যের শাসক দল তৃণমূল কংগ্রেস ইতিমধ্যেই বেশ কয়েকটি বৈঠক হয়ে গিয়েছে দলের নেতাকর্মীদের নিয়ে রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী তথা তৃণমূল নেত্রী মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় ইতিমধ্যেই বৈঠক করেছেন দলের সাধারণ সম্পাদক অভিষেক ব্যানার্জির সঙ্গে কিন্তু বিধানসভা ভোটে মমতা হারবেন এমনই ভবিষ্যদ্বাণী করছেন জ্যোতিষী নিশান্ত ভার তিনি বলছেন এখনকার পরিস্থিতি সেই হিসেবে যদি দেখা যায় তাহলে দু হাজার ছাব্বিশের ভোটে মমতা ব্যানার্জী হারছেন এতে নাকি কোনো সন্দেহ নেই এমনই ভবিষ্যৎবাণী করছেন ज्योतिषी निशांत भारद्वाज आज।, आज हम बात करेंगे ममता बनर्जी की बड़ा अल्लाहुल्ला मचाया हुआ है बट आज की जो परिस्थितियां है उसके हिसाब से अगर, अगर अपन एनालाइज करें तो ममता बनर्जी 2026 में आ रही है और जिस तरीके से आरएसएस अभी लग गई है काम पे भारतीय जनता पार्टी तो अपने हिसाब से कोशिश कर ही रही थी लेकिन आरएसएस जिस तरीके से लगी है उसे देखते हुए पूरा ये लग रहा है तो भारतीय जनता पार्टी न केवल जीत रही है बल्कि बहुत अच्छी मेजोरिटी से जीत रही है इसलिए ये संभव हो पाएगा क्योंकि ये चुनाव राष्ट्रपति शासन में होगा मुझे जो दिखाई पड़ रहा है कि नवंबर दिसंबर में सितंबर के बाद कभी भी वहां पे राष्ट्रपति शासन लग सकता है 294 सीट्स में से 160 सौ बासठ तो अभी भारतीय जनता पार्टी क्लियर कट लेती हुई दिखाई दे रही है भाई आज डेट में और ये बढ़ेगी अब इस बात से डरने वाली नहीं है कि उसकी सरकार गिर जाएगी राष्ट्रपति शासन तो लगाया तो या लोग क्या बोलेंगे क्योंकि उस मोड से अभी मोदी जी भी निकल चुके हैं और उस मोड से भारत भी निकलने वाला है सेप्टेम्बर से जो है मंगल की महादशा शुरू हो जाएगी हाँ ये जरूर है कि वहाँ रक्तपात होना है इसमें कोई शक नहीं बांग्लादेश और वेस्ट बंगाल में रक्तपात इस साल संभवतः मई के बाद भी शुरू हो जाए नहीं तो सितंबर के बाद में तो 100 परसेंट शुरू होने वाला है और उसी के कारण वहां पे राष्ट्रपति शासन लगेगा और राष्ट्रपति शासन में ही चुनाव होंगे मुस्लिम वोट टीएमसी को जाएगा वो उससे पहले जो एनआरसी का चक्कर चलेगा ये जो मानसून सत्र है उसमें एनआरसी आ सकता है पूरे भारत में तो बड़ी भगदड़ होगी बंगाल में जेल भतीजे को हो सकता है क्योंकि ममता बनर्जी ने डायरेक्ट भ्रष्टाचार नहीं किया बहुत भयंकर डरी हुई इसलिए रक्तपात करेगी और जितना रक्तपात करेगी उतना हारेगी अगर वो वहां से खड़ी हुई है भवानीपुर से तो हारेगी और अगर शिविंदु के सामने खड़ी हुई तो भी हारेगी हिंदुओं को सावधान रहना चाहिए चार दिन बाद रिएक्ट करोगे तो कुछ नहीं बचेगा भारतीय जनता पार्टी केवल जीत रही है बल्कि बहुत अच्छी मेजोरिटी से जीत रही दो सीटें कुछ हैं वहां पे लगभग और उसमें से एक सौ भारतीय जनता पार्टी लेती हुई दिखाई दे रही है हाँ इसलिए ये संभव हो पाएगा क्योंकि ये चुनाव राष्ट्रपति शासन में होगा हाँ तो 294 सीट्स में से एक सौ तो अभी भारतीय जनता पार्टी क्लियर कट लेती हुई दिखाई दे रही है भाई आज के डेट में और ये बढ़ेगी तो कहीं ऐसा ना हो कि अरविंद केजरीवाल जिसको ममता बनर्जी सपोर्ट करती रही है उनकी तरह ममता बनर्जी का भी सुपड़ा साफ हो जाएगा बंधुरा लाइक शेयर कर देवें फॉलो करता मत कम कर